बढ़ते प्रदूषण से सारा संसार ग्रस्त है। हमें आवश्यकता है ज्यादा से ज्यादा पेड़ लगाने की। अभी हमारी टीम गो ग्रीन क्लब इंडिया पेड़ लगा रही है और उनमें पानी भी डाल रही है। अगर आप भी नेचर से प्यार करते हो तो इस वीडियो को जरूर से लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारे लिए सौभाग्य की बात है कि आप हमारे ये वीडियो देख रहे हो। आप भी इस पर्यावरण प्रदूषण के बढ़ते संकट को दूर करने में अपना अमूल्य सहयोग दें और ज्यादा से ज्यादा पेड़ लगाएं। वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।